मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ रब्बिल आलमीन तो वस्सलाम अला रसूल करीम जैसे पिछली चंद वीडियोज़ में हम इस बात को शेयर कर चुके हैं कि इस कार्य खैर का मतलब छोटी छोटी बातों के ज़रिए मुसलमानों को एक पैगाम दिया जाए इतनी छोटी सी बात जो सुनकर याद रहे बजाय ये कि बड़े बड़े लेक्चर दें और मकसद तो मतलब सिर्फ़ यही है कि किसी ने कहा था कि शायद कि तेरे जिल में उतर जाए मेरी बात आपको मुखातिब करने से पहले अल्लाह मुझे तोफ़ी दे के जो मैं बात करता हूँ अल्लाह मुझे उस पर अमल करने की तोफ़ी फरमाए ये एक कार खैर है और मैंने पहले भी अर्ज़ की थी कि इस कार खैर में आपका भी हिस्सा होगा इन शबारक वाली आखिरी खुतबा दे रहे हैं अल्लाह के रसूल सलाम खुतबा पूरा कर दिया वो हमारा टॉपिक नहीं है जब सब बातें कर चुके हैं तब आप साहबा रजी अल्ला तुम को कहते हैं कि फयुबल गुस्ाहिदुरब फ़युबल गश्दिब अब जो यहाँ पर शाहिद है वो जो कुछ इसने सुना है जो मेरा पैगाम है मेरा आखिरी खुतबा है मेरी तेईस साल की ये मेहनत है ये पूरा क़ुरान है जो आप सहाबा के दिल में मौजूद है मेरी पूरी ज़िंदगी है फ़युबल गादुलिब अब इसकी तबलीग करनी है उन लोगों को जो शाहिद हैं मौजूद हैं यहाँ पर उन लोगों के लिए जो गायब हैं जो हैं नहीं जो आएंगे आने वाले से मुराद बाद के आठ दस बीस सौ साल भी हैं और हज़ारों साल भी हैं साहबा ने उसका मकसद ये नहीं था कि साहबा उसी दिन निकल गए होंगे ये पैगाम सुनते ही उसका मतलब और मकसद जो बाद में साहबा रजी अल्लाह अजमाइन की सीरतों के मुताले से भी मालूम हुआ कि वो वहाँ रहे कारोबार के लिए अल्लाह के दिन की ख़दमत के लिए जब बाहर निकले तब वो सब ये बातें जो कुरान और सुन्नत थी जो आप सल वसल्लम से सुबा रजी अल्लाह तनुजमाइन ने सीखी थी वो लोगों को बताई और आज ये जो अल्लाह अकबर दीन का अज़ीम जख़ीरा लाखों करोड़ों अल्लाह के रसूल सलातम की हदीसे मुस्ंद अहदीस मसानी मुख्तलिफ सहबा के ज़खीरे हदीस की ये बड़ी बड़ी किताबें ये सब उन लोगों ने उन लोगों के मुंह से निकली और हम तक पहुंची हैं और इनका जितना कारैर है आने वाले वक्तों में अरबों लोगों ने उससे फ़ायदा उठाया अपनी ज़िंदगी संवारी उन उस कारैर का हिस्सा जो उन्होंने हम तक मुंतकिल किया उनकी नेक और शहीद रूहों को पहुँचता रहेगा अब मेरी और आपकी बारी है ये मैं जो ये बात कर रहा हूँ आप मेरे लिए गायब हो मैं जो कुछ पढ़ रहा हूँ समझ रहा हूँ आप गायब लोगों तक इसको मुंतकिल कर रहा हूँ जब आप इसको सुनते हैं तो उस वक्त आप शाहिद होते हैं और उसके बाद दूसरों दूसरे लोगों तक पहुँचाना ये आपकी एक दीनी ज़िम्मेदारी भी बन जाती है और ये आपके लिए कार्य खैर होगा ये उसी हदीस के मुताबिक आपका अमल होगा कि एक भलाई एक अच्छी चीज़ जो आपने सुनी वो दूसरों तक पहुँचाई ख़ास तौर पर मैं अपनी बहन बेटियों को ये ज़रूर मशवरा दूंगा कि वो जब ये सुना करें अपनी सहेलियों को अपनी बहनों को स्कूल की जो टीचर्स हैं उनको ख़वान में भी इन बातों को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएँ क्योंकि ये अलमिया है इस उम्मत का कि तकरीरें और ख़ुतबे मर्द हजरा तो बहुत सुन लेते हैं औरतों तक इसका हिस्सा नहीं पहुँच पाता तो मेरी आपसे बहन और बेटियों से स्पेशली ये गुजारिश है कि वो अपनी बहनों तक अपनी दोस्तों तक अपनी सहेलियों तक किस कार्य खैर को पहुँचाएँ और इन शाह तार खैर में आपका हिस्सा खुद ब खुद पड़ जाएगा ये ना क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि भलाई और नेकी के काम में तावानु अलब्रब तक भलाई और खैर के काम में ताउन करो तो ये मेरा और आपका ताउन होगा इन शाली अंदाज़ा लगाइए कि इंटरनेट पर क्या क्या मौजूद नहीं है भलाई और ख़ैर को अगर देखा जाए आ, मसला ये है कि मैं मेरा इंटरनेट से कोई ताल्लुक़ नहीं है ना मैं देखता हूँ ना मेरे पास है कोशिश करता हूँ अगर कभी सुनूँ तो जो ख़ास तौर पर नौजवान स्कॉलर हैं जैसे नमान अली ख़ान हैं इनको सुनता हूँ अलहमद आपसे भी गुजारिश ये है कि जब भी इंटरनेट खोलें बेटा कोशिश करें भलाई और ख़ैर की चीज़ें देखें कोई अच्छी और मुस्तनद चीज़ हो तो दूसरों तक पहुँचाएँ यह नहीं है आजकल का माहौल बन गया जो भी इंटरनेट पर देखा वो दूसरे को फारवर्ड कर दिया अगर कोई बुरी चीज़ हम दूसरों तक पहुंचाएंगे तो वो भी हमारा ही हिस्सा होगा कि हम बुराई किसी दूसरे तक पहुंचा रहे हैं तो हमारी और आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि भलाई और ख़ैर हम तक दूसरों तक पहुंचे। जहां तक पहुंचेगी मेरा प्याम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे ना और जब ये प्याम कुरान सुन्नत हो अल्लाह पर तो फिर हम सबकी ज़िम्मेदारी है कि इस कार्य खैर में जितना भी हो सके हिस्सा लें अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की अता फ़रमाए हम ये जो कोशिश कर रहे हैं अल्लाह ताला अपने दरबार में कबूल फ़रमाए व मालाना अल्लबलागुलबीन व आखिर दावाना अनिलहमदल रबीआल